हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो ये अपनी टाटा सफारी है, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, अभी रिसेंटली मैंने इसको परचेस की है। तो टाटा सफारी एडवेंचर एक्स प्लस मैनुअल है ये। ओके, सो ये कार चल चुकी है मेरी 1100 किलोमीटर, 20-21 दिन हो गए, शायद 20 दिन हो गए आई थिंक। तो ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, एक्चुअली मुझे इसका जो टर्बो विसल का साउंड आता है, एकदम टर्बो का जो साउंड आता है हल्का हल्का, नॉट प्रॉपरली विसल एकदम ही ज़्यादा, बट एकदम हल्का हल्का आता है, वो साउंड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब इसकी प्री फेस लिफ्ट में भी आता था, इसमें भी आता है। एक्सयूवी में बहुत एकदम नॉमिनल, मतलब एकदम ही बहुत ही कम आता है, एकदम ही कम, मतलब बहुत ही रेयर आप उसको सुन पाओगे। हमारे घर में एक्सयूवी भी है, डीजल है वो भी, उसमें पावर वगैरह ज़्यादा है ऑफ कोर्स। तो एंड जैसे उसके पावर फिगर्स हैं वैसे वो परफॉर्मेंस भी है उसकी, एंड जैसे इसके हैं वैसे इसकी है। तो इसमें जो टर्बो साउंड आता है, तो इस वीडियो में मैं एक दो मिनट के मतलब 1-2 मिनट का और वीडियो बनाऊंगा अभी, एंड आपको सुनाता हूँ, ट्राई करूँगा अच्छे से सुनाने का। तो एसी वगैरह बंद है, मतलब आप लोग सामने जब चलाओगे तो आप लोग खुद फील कर पाओगे, एसी के साथ भी फील कर पाओगे। अभी जस्ट देखो रात का टाइम है, सॉरी सुबह का टाइम हो रहा है तो इस टाइम आपको अच्छे से सुनाई देगा, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ अभी। तो अभी सेकेंड गियर में है, थर्ड में सुनना, ठीक है। देखना जब 1.5 के आरपीएम के बाद देखना, मे भी आप लोगों को सुनाई दे रहा हो। अभी हल्का हल्का मुझे सुनाई दे रहा है, अभी धीरे क्या, अब देखना, ठीक है। अरे स्पोर्ट्स मोड है तो यार, ओहो भूल ही जाता हूँ, अल्ट्रोज की आदत हो गई ना एकदम उसी से तो अपग्रेड किया है। तो थर्ड गियर पे लगाया, देन ये देखो, एकदम प्यारा साउंड करता है भाई। मतलब ईयरफोन लगा के सुनना यार, उतना प्रॉपरली मतलब शायद वीडियो में ना समझ में आपको, बट सामने से एकदम अलग ही फील होता है यार। आई लाइक इट बहुत ज्यादा। एंड देखिए अभी कैसे एक चूतिया आया बीच में, चूतियों को कम ही नहीं है, सारे लोग कार चलाना बस चालू कर देते हैं। कितना क्लोजली निकाला है वो भी टर्न था ना वहां पे, कि स्ट्रेट रोड है बात अलग है, दिख रहा है दूर से। छोड़ो, मूड क्यों खराब करना। ये देखो, अरे यार आसपास टनल नहीं है क्या? यस, एक है टनल, मतलब अंडर ब्रिज बोल सकते हो आप। वहां सुनाता हूं आपको, मोड है कि नहीं है? हाँ है। जस्ट स्ट्रेट गाइस, प्लीज सब्सक्राइब दिस। ओहो, आगे वाला मोड था। आई एम सॉरी गाइस, रात का समय है, कोई नहीं, डोंट वरी इसलिए रॉन्ग साइड घुस गया ऐसे। ओके, रात का समय, डोंट वरी, कोई कमेंट मत करने लगना। अभी सेकंड गियर में है, ठीक है, थर्ड में लगाया, अब सुनना। वाओ, अब सुनना, ये आ गया अपन अंडर ब्रिज, ठीक है। यहाँ पे मैं यूटर्न लेके भी आऊंगा सुनाने के लिए, सुनना, ठीक है। कांच खोल दिया, आई लाइक इट। यहाँ से यूटर्न ले लेते हैं, पहले देख लेते उधर से कोई आ तो नहीं रहा ना, नहीं आ रहा है भाई। इसके जो कैमरे की क्वालिटी है भाई, इतनी सॉरी वो वर्ड यूज़ नहीं करते इतनी ज़बरदस्त है ना, क्या बताऊँ, इतनी सही है भाई, बहुत सही है। अगेन फिर सुनाता हूँ, अलग ही फील होगा आप लोग को भी, सुनना। अब सुना, अलग ही भाई। आई लाइक दिस साउंड। फिर से ओ, अलग ही साउंड। अभी धीरे करके ना फिर से सुनाता हूँ।
थर्ड गियर लगाया। इतना खतरनाक साउंड है। कैसा लगा गाइस वीडियो? प्लीज सब्सक्राइब करिएगा। इसमें मतलब मेरा एक्साइटमेंट है, आप लोगों का होगा कि नहीं पता नहीं। दिस इज माई एक्साइटमेंट एंड दिस इज वॉट आई लाइक अबाउट दिस पर्टिकुलर साउंड। ओ भाई ओ भाई ओ भाई, अंदर से तो काफी रिफाइंड इंजन, नो इशू। इसको डीजल से इशू नहीं है। सो गाइस एंड करते हैं इस वीडियो को। बाय बाय यहीं पे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय, टेक केयर।